अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय व्लॉग। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अभी सबसे पहले व्लॉग शुरू करते हैं। और इतनी देर बारिश हो रही है और मैं इधर बैठ के बारिश एंजॉय कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी, काफ़ी दिनों से हवा भी नहीं चल रही। बैठ के खुद को साफ कर रहा हूँ। मुझे मालूम वीडियो घर आए हुए 2 दिन हो गए हैं। ये लोग का बड़ा मसाला है और मेरी आंखों को आपको पता है कि इन्फेक्शन हुआ था बहुत ज्यादा, लेकिन वो मेरी मालूम स्वीटी ने दवाई दी और मेरा इन्फेक्शन काफी हद तक हो गया है और मैं अपना 2 दिन और लगाऊंगा तो इंशाल्लाह जो मेरी आंख थोड़ी खराब रह गई है वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप लोगों को भी अगर इन्फेक्शन है तो आप लोग लास्ट में ट्राई करो। मेरा इन्फेक्शन इसलिए ज्यादा हो गया था क्योंकि मैंने मेडिसिन नहीं ली और एहतियात ना करने की वजह से वो मेरी पूरी आंखें जो है इन्फेक्शन से भर गई। और मैं अभी प्लेट में रख के अंडा खा रहा हूँ। मुझे अंडा बहुत पसंद है लेकिन गर्मी ज़्यादा आ गई है तो इसलिए मैंने अंडा खाना छोड़ दिया है। और मुझे हड्डियों की बहुत ज्यादा खुशबू आ रही है तो इसलिए मैं तो मैं चेक कर रहा हूँ कि हड्डियाँ कहाँ है। बस ये तो मुझे कोई हड्डी मिल ही नहीं रही। मुझे तो भूख लग गई है और अभी बस मैं खाना खाने लगा हूँ, मजेदार खाना। अभी मैं और मेरा दोस्त आ गया है साथ खाना खाने। मेरे इस दोस्त का मुझे नाम नहीं आता और अभी इसका कोई नाम भी नहीं है। ये तो पत्ती नहीं करता, बस जब से आया हम दोनों लड़ी नहीं है लेकिन हम दोनों ने खाना खाना शुरू कर दिया है। मेरे बिल्ले दोस्त मुझे कमेंट्स में बताओ आप लोग गर्मी में क्या खाते हो। हम लोग बिस्किट भी खा लेते हैं और अभी वैसे हम लोग रोटी और चिकन खा रहे हैं। बहुत मजा आता है गर्मी में खाने का। आप लोग भी खाकर ट्राई करना और हमें कमेंट्स में बताना। इसका व्लॉग यही पे एंड करते हैं। कल मिलेंगे आपके साथ। अल्लाह हाफिज़।